नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है। ये आज मैं अनबॉक्सिंग करने जा रहा हूँ। ये मैंने कुछ फ़ैशन आइटम मंगवाए हैं। फ़ैशन नहीं, ये मफलर है फ्लिपकार्ट से। काफ़ी चीपली 100 रुपीज़ का है, तो देखते हैं कैसा निकलता है। और साथ में मेरा डिलीवरी चार्ज भी लग गया 30 रुपीज़। तो चलिए देखते हैं कैसा निकलता है ये 100 रुपीज़ का आइटम फ्लिपकार्ट से। जनरली मैं वैसे ऑफ़लाइन नहीं लेता, लेकिन ये सही दिख रहा था और ऑफ़र चल रहा था, मैंने इसलिए मंगवा लिया। देखिए काफ़ी अच्छा कलर, काफ़ी अच्छा लग रहा है। ये मफलर का इन्होंने मफलर भेजा, मफलर लग रहा है, ठीक ठाक लग रहा है। अब चलिए इसको मैं खोल के देख लेता हूँ। तो काफ़ी चौड़ा लग रहा है पट्टी इसकी। अब लेंथ देखेंगे कैसी है इसकी। तो देखिए ब्लैक और रेड का कॉम्बिनेशन है, काफ़ी अच्छा लग रहा है। और इसकी पट्टी और लेंथ लंबाई देखेंगे कैसी है इसकी। तो देखिए इसको मैं खोलता हूँ। काफ़ी अच्छा लेंथ भी ठीक ठाक दे रखा है इसकी। देखिए काफ़ी लंबा दे रखा है, काफ़ी अच्छा दे रखा है। अब इसको मैं एकदम पूरे प्रॉपर वे में करता हूँ, ताकि आपको भी सही से दिख पाए कि आखिर ये कैसा दिख रहा है। ये देखिए, ये रहा हमारा मफलर। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ओके, थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।